कौन से सूत्र के स्टील यूज हुए हैं? 4 सूत्र का स्टील है हाँ और जी। 60 ग्रेड का है। 60 ग्रेड का जी, है। जी। तो 60 ग्रेड और 40 ग्रेड में बुनियादी फर्क क्या होता है? ताकत का फर्क होता है ना। 40 अच्छा, उसमें कम ताकत होती है और 60 में ज्यादा ताकत। ज्यादा ताकत। घरों में लोग 40 ग्रेड ज्यादा यूज करते हैं या 60 ग्रेड ज्यादा यूज करते हैं? हाँ, ये सरिया टूटता नहीं है। इसमें रिंगों का वक्फा कितना रखा है? इसके कॉलम्स के अंदर रिंग्स जो रखे हैं आपने? इसमें 8 इंच स्पेस है इसकी। 8 इंच स्पेस रखी है। जी एज पर ड्राइंग चल रहे हैं आप? जी बिल्कुल। अच्छा ठीक है। और ये जो जाला बिछाया आपने नीचे फाउंडेशन के लिए, इसका जाले का क्या पैमाइश रखी है इसकी ये आप? 6 बाई 6 का है। तो वो जब कंक्रीट डालने के बाद रिप्लेस करना और कॉलम लगाना, फिर उसके लिए क्या करना पड़ता है हमें? उसको बैंड करके दोबारा दूसरी जगह। अच्छा, दोबारा shift दूसरी जगह। करेंगे। अगर ज्यादा दूर हो तो फिर ड्रिल करेंगे, नजदीक हो तो बैंड करके उधर शिफ्ट करेंगे। बैंड करके शिफ्ट कर देते हैं। ठीक हो गया। तो आप मुतमईन